गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग इंग्लिश पाठशाला में आपका दिवाली स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस लेक्चर वीडियो में। सो दोस्तों हमने पिछले वीडियो में क्या हुआ सरप्राइज हो गया मुझे देखिए अरुण ने नहीं आप ये करते ही है मतलब मिस हो गया उसके पीछे सो फॉरगेट दैट उसको भूल जाइए मैं आ गया हूं हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। हमने पिछले वीडियो में बेसिक इंग्लिश को स्टार्ट किया फॉर ऑल द बिगिनर्स बिगिनर्स हु आर स्टार्टिंग लर्निंग इंग्लिश फ्रॉम द वेरी फर्स्ट स्टेज एंड द वीडियो इज लाइव हियर लाइव YouTube, so go and watch it. The link you will find in the description of this video. So today we are going to continue the same series of that basic English, and we are going to discuss about the very first part of speech. And the name of that was I told you earlier in the previous video. Now the name is noun. Now what do we call noun in Hindi? In Hindi it is called संज्ञा. Hindi में इसको हम क्या बोलते हैं? संज्ञा. So guys, let's ready, get set. Go. चलो. Shutter ऊपर करते हैं. Start करते हैं. क्या हमारा पहला topic आज का? संज्ञा नाउन नाउन में पहला नाउन हम पढ़ेंगे टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द फर्स्ट टाइप ऑफ नाउन दैट इज कॉमन नाउन। नाउ व्हाट इज कॉमन नाउन इट्स नेम इज सजेस्टिंग व्हाट इज कॉमन नाउन इसका नाम अगर देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कॉमन नाउन का मतलब होता है यार कॉमन ठीक है ना कॉमन ही तो है वही तो यही तो है और कौन सी कॉमन है चीज है कॉमन है दिस थिंग्स हम कहते हैं ना कॉमन है यार इंग्लिश में इसको क्या कहोगे व्हाट इज दैट व्हेन यू रिफर और व्हेन यू से समथिंग or any name, place, animal or thing not specifying a particular person or object's name but you just say in general for example you say student now student is a noun but we are not specifying a particular name of the student second thing for example we are saying teacher okay there are so many teachers teachers can be male and female both are the teachers and they can be of course name is always there na? So we are not specifying a name of a particular teacher we are just saying teacher So we are not specifying a name of a particular person. Then we can take another example. For example, mountains. So many mountains are there, but we are not specifying the name of any mountain. We can take the example of oceans. So many oceans are there, but are we specifying any name of ocean? No. So when you say a particular name, place, animal in general, किसी general में आप बोलते हो तो they are called common noun. You can see I have already written on here. People, place, animal, thing in. General, general category. You can say student, teacher, school. I would like to relate this one with proper noun. Then I'll be able to explain you much more easily. Now see, what is proper noun? It is just opposite of common. Proper noun is something when you give the name to a particular place or object or a person. You specify the particular person, object with its name. For example, myself, Arun. Okay, boy. There are so many boys. But if I say Arun, that means I am specifying a particular person's name. If I say a particular student, go and call someone from the class or one girl from the class. But which girl? He or she will not be able to find out to whom he or she has to call. किसको बुलाना है उसको पता नहीं चलेगा. But if I say go and call Rina from that particular class. Rina को बुला के लाओ. So here I am specifying the name. I have told you the example of mountains. If I say mountain, that is common. But instead of that, if I say Mount Kilimanjaro or Mount Everest, Karakoram, these are the name of the mountains. They have been given name. Proper एक इनकी जगह है. They have physical location. So ये नाम है इनका. ठीक है? Fixed place है इनकी. So they are called proper noun. Okay? You can say for ocean. If I say ocean, that is common. But if I say Indian Ocean, तो वो क्या हो गया हमारा proper? कहने का मतलब एक simple तरीके से अगर आप मैं आपको हिंदी में समझा दूँ, तो वो ये हो गया कि जब आप किसी जाति के बारे में बताते हो ना, student type हो गया, but student के नाम को बताते हो तो proper हो गया, सिर्फ student को बताते हो तो common हो गया। उसी नाम लिखा हुआ है, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, पूरे ग्रुप को एक स्पेसिफाई ना करते हुए सिर्फ जनरल में आप बोल दो तो वो जाति बता दिया बट किसी को पॉइंट आउट कर दिया तो वो क्या हो गया कंप्लीटली नाम नहीं बोल सकता ना जस्ट सही किसी को अपने नाम से पॉइंट आउट कर दिया तो वो हो गया क्या हो गया प्रॉपर ठीक है से कंट्री सो मेनी कंट्रीज आर देयर अक्रॉस द वर्ल्ड बट इफ आई से इंडिया इंडिया इज कमिंग टू द कॉन्क्रीट नाउन द थर्ड वन वेरी इजी एंड एक्चुअली आई हैव रिटन दिस The series so that I'll be able to explain you very easily. Common or proper में आपने दोनों को compare करके आप बहुत easily पता लगा सकते हो जब आप किसी जाति के बारे में बताते हो
किसी को स्पेसिफाई ना करके जनरल बोल देते हो तो वो कॉमन हो गया, बट किसी को स्पेसिफाई कर दिया तो वो प्रॉपर हो गया. सिमिलरली कॉन्क्रीट एंड एब्स्ट्रैक्ट्स आर बीइंग क्लासिफाइड एज पर देयर फिजिकल एक्जिस्टेंस. ऑल द नाउन्स व्हिच हैव फिजिकल एक्जिस्टेंस दे आर कॉल्ड कॉन्क्रीट नाउन. फॉर एग्जांपल दिस पेन, दिस पेन हैज फिजिकल एक्जिस्टेंस, इट्स अ बॉडी एंड शेप, इसका बॉडी और शेप है, सो दिस इज कॉल्ड, क्या होगा ये एब्स्ट्रैक्ट और कॉन्क्रीट? नो, दिस इज कॉन्क्रीट नाउन, इसका फिजिकल एक्जिस्टेंस है. मैं यहां से डस्ट लेता हूं, दिस आल्सो हैज अ फिजिकल एक्जिस्टेंस, आई कैन टच इट, मैं इसको टच कर सकता हूं. यहां से एक और मार्कर लेता हूं, ये पेज लिया मैंने, दीस ऑल आर कॉन्क्रीट नाउन व्हिच हैज फिजिकल एक्जिस्टेंस. कमिंग टू द नेक्स्ट वन, यू कैन सी आई हैव ऑलरेडी सर्कल्ड ऑल द नाउन्स व्हिच हैव फिजिकल एक्जिस्टेंस आर कॉल्ड कॉन्क्रीट नाउन. कमिंग टू द एब्स्ट्रैक्ट नाउन, हाउ आर सच इंडिया, इट डस नॉट हैव फिजिकल एक्जिस्टेंस बट इट रिप्रेजेंट आवर फीलिंग एंड इमोशंस. ये हमारी फीलिंग और इमोशंस को व्यक्त करते हैं, जैसे लव, लव को टच कर सकते हो भाई, कितना किलो लव है. ऑनेस्टी, रिस्पेक्ट, ठीक है, ऑनर, सॉरो, एंगर, दीज आर समथिंग दैट कैन नॉट बी टच्ड, इट कैन ओनली बी फेल्ट. इसको आप महसूस कर सकते हो क्योंकि इसका कोई फिजिकल एक्जिस्टेंस नहीं है. यू कैन सी हियर आइडियाज, फीलिंग्स, क्वालिटीज व्हिच डज नॉट हैव फिजिकल एक्जिस्टेंस बट इट कैन बी फेल्ट. इसका भले कोई फिजिकल एक्जिस्टेंस नहीं है, यू कैन फील देम, इनको आप फील कर सकते हैं. यहां पर आता हूं कलेक्टिव, नाम ही बता रहा है, समूह. अच्छा, बिफोर एक्सप्लेनिंग कलेक्टिव नाउन, नाउ आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन यू वन मोर थिंग. इट इज नॉट मैंडेटरी दैट इफ अ पर्टिकुलर नाउन कम्स इन वन कैटेगरी इट विल नॉट कम इन अनदर. फॉर एग्जांपल आई टेल यू दिस वन इज मार्कर पेन फ्रॉम कैमलिन कंपनी से, ये मार्कर पेन है. सो ये हमारा कैमलिन कंपनी का नाम लिया तो ये हमारा प्रॉपर नाउन हुआ, प्रॉपर हुआ. फिर ये फिजिकल भी है, दैट मींस ये कॉन्क्रीट भी होगा, और यहाँ अगर मैं आऊँ तो ये काउंटेबल भी है, बिकॉज इट कैन बी काउंटेड. तो कहने का मतलब क्या हुआ, पर्टिकुलर नाउन कैन बी इन डिफरेंट कैटेगरीज, अलग अलग कैटेगरी में एक पर्टिकुलर नाउन आ सकता है. चलो अब आते हैं कलेक्टिव पे. नेम सजेस्ट समूह, जब किसी ग्रुप की बात करो, ठीक है, जैसे मैं आपको कहूँ अ बैंड ऑफ, वो आते हैं ना म्यूजिशियन, तो उसमें एक नहीं होता, बहुत सारे होते, उनका नाम भी लिया तो मतलब बहुत सारे. फॉर एग्जाम्पल टीम, टीम में एक बंदा होता है क्या? नो, टीम हमेशा ज़्यादा लोगों की होती है. स्वॉर्म और बीज, मधुमक्खियाँ उड़ती हैं तो एक कभी चलती है क्या? नो, दे आर ऑलवेज गोइंग ग्रुप. सेम फ्लॉक, फॉर एग्जाम्पल बैंड, ऑडियंस, इनका नाम ही ग्रुप के सारे, इनका मतलब ही होता है ग्रुप. सो दे आर कॉल्ड कलेक्टिव नाउन, एक साथ जब ग्रुप आता है तो. कमिंग टू द काउंटेबल, वेरी इजी, ऑल द नाउन्स दैट कैन बी काउंटेड, वो सारी चीजें जो आप काउंट कर सकते हो वो सब काउंटेबल नाउन है. इन शॉर्ट सारे कॉन्क्रीट काउंटेबल हो सकते हैं जिनका फिजिकल एक्स. अच्छा, सारे कभी कभी हो, जैसे मैं आपको एग्जाम्पल दूं, राइस, वीट फ्लो, वीट फ्लो का फिजिकल एक्जिस्टेंस है बट कैन बी काउंटेड. सारे नहीं आ सकते, बट मेनी कॉन्क्रीट नाउन्स कम इन टू द कैटेगरी ऑफ काउंटेबल नाउन. लाइक दिस इज अ कॉन्क्रीट नाउन बट दिस कैन बी काउंटेड, सो इट कैन बी काउंटेबल नाउन ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल पेन, पेंसिल, साइकिल, ऑल दीज थिंग्स कैन बी काउंटेड, सो दे कम इन टू द कैटेगरी ऑफ काउंटेबल नाउन. नेक्स्ट वन इज अनकाउंटेबल, वेरी इजी, ऑल द नाउन्स व्हिच कैन नॉट बी काउंटेड, जो आप काउंट नहीं कर सकते, लाइक मिल्क, वाटर, योर हेयर, काउंट नहीं हो सकता. बाकी बैठने थोड़ी इतने थोड़ी बैठोगे, सो यू कैन नॉट काउंट देम, सो दे विल कम इनटू द कैटेगरी ऑफ अनकाउंटेबल नाउन. एंड कमिंग टू द वेरी लास्ट वन, दैट इज पोजेसिव नाउन. पोजेसिव नाउन का मतलब बहुत पोजेसिव हो रहा है, टेंशन में आप किसी को लेकर बहुत ज्यादा, क्या मतलब पोजेसिव होने का, मतलब रिलेट करके आपके दिल से जुड़ा होता है, दैट मींस योर ओनरशिप, यू टेक द ओनरशिप, ये तो मेरा है, किसी और के पास जाएगा तो आई भी पोजेसिव है. तो कहने का मतलब हुआ सारे ऑल द पोजेसिव नाउन्स आर देयर व्हिच शोस द रिलेशनशिप विद समवन और सम अदर नाउन. फॉर एग्जाम्पल दिस पेन, सो आई कैन से दैट अरुण्स पेन, ये अरुण के पेन है, ठीक है. राम्स हाउस, सीतास बुक, तो यहाँ पर बुक का रिलेशन सीता से हुआ, हाउस का रिलेशन राम से हुआ, पेन का रिलेशन मुझसे हुआ. सो व्हेन पोजेसिव नाउन्स कम्स, दे ऑलवेज कम्स इन विद द एपोस्ट्रॉफी. ये किसके साथ आते हैं? ये एपोस्ट्रॉफी एस के साथ आते हैं, विच शोज द रिलेशनशिप विद अनदर नाउन, जो दूसरे नाउन के साथ रिलेट करते हैं. सो गाइस, वेरी सिंपल था, बहुत ईजी था. बार आपको फिर से रिवाइज करूं तो कॉमन, व्हेन यू ऑल द नाउन्स दैट विल बी कमिंग टू द जनरल कैटेगरी, नो स्पेसिफिकेशन इज देयर, सो दे ऑल आर कॉमन. बट इफ यू स्पेसिफाई अ पर्टिकुलर नेम और ब्रांड नेम, किसी पर्सन का नाम, किसी ऑब्जेक्ट का नाम, किसी प्लेस का नाम,
समझो तो दैट इज प्रॉपर दोज हैव फिजिकल एक्जिस्टेंस दोज व्हिच हैज फिजिकल एक्जिस्टेंस ऑल दे आर कॉल्ड कॉन्क्रीट नो फिजिकल एक्जिस्टेंस बट कैन बी फेल्ट एब्स्ट्रैक्ट व्हेन इट कम्स इनटू द कैटेगरी ऑफ कलेक्शन जब बहुत सारे आते हैं ग्रुप दैट इज कलेक्टिव nouns that can be counted countable the nouns which cannot be counted uncountable and the possessive nouns are the nouns at the end which shows the relationship of one noun with another noun two cheezon ka relationship nouns ka relationship hota hai I hope clear ho gaya hoga theek hai umeed karta hu aapko ye sare videos bahut pasand aaye honge and our basic grammar intro video of this parts of speech is already posted on YouTube so go and watch it I'll be putting the link into the description of this video so guys Go and watch it and ज़्यादा ज़्यादा फिर से अपना ख्याल रखिए अपने आस पास साफ सफाई रखिए और रिलेशन अच्छा बना के रखिए क्योंकि रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है रिश्ते बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं दे कैन नॉट बी मेड अगेन एंड अगेन बार बार नहीं बनाए जा सकते रहीम साहब का एक दोहा है कि रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चक्का है टूटे से फिर ना जुड़े जुड़े तो गांठ पड़ जाए इसका मतलब यही हुआ कि एक बार टूटा तो फिर वो मजा नहीं आ पाएगा सो गाइस अगेन Have good relations और रिश्तों की वैल्यू कीजिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा प्रोनाउंस के बारे में जो होगा सेकेंड पार्ट ऑफ स्पीच सो गाइस टिल देन टेक केयर बाय बाय लव यू